हेलो फ्रेंड्स, आइडिया टेक्निकल जोन में आपका हार्दिक स्वागत है। और आज का हमारा टॉपिक रहेगा ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन निम्न पैटर्न के अनुसार आने वाली एनसीवीटी परीक्षा और साथ ही सीबीटी की जिन विद्यार्थियों की परीक्षा रहेगी उन सभी विद्यार्थियों के लिए ये क्वेश्चन रहेंगे। साथ ही फिटर, ट्रेनर और मशीनिस्ट विद्यार्थियों के लिए ये क्वेश्चन है, क्योंकि ये क्वेश्चन निम्न पैटर्न के अनुसार जो निम्न की जो बुक होती है उससे ये क्वेश्चन सेलेक्ट करके लिए गए हैं। आशा करता हूँ कि आने वाली परीक्षा के लिए ये क्वेश्चन सेम एज इट इज आपको देखने को मिलेंगे। तो क्वेश्चन नंबर स्टार्ट करेंगे। 2 हैंड्स विच बेरिंग इज यूज इन द लिमिटेड स्पेस। सीमित जगहों में किस बेरिंग का उपयोग किया जाता है? तो जहाँ पे जगह कम हो, ठीक है ना, यानी एक लिमिटेड ही जगह दी हुई होती है, तो वहाँ पे नीडल बेरिंग का प्रयोग किया जाता है। तो राइट आंसर रहेगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। कौन से बेरिंग में लोडिंग बेरिंग के एक्स के समकोण होता है? तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये रहेगा। तो राइट आंसर रहेगा आपका बी, जर्नल बेरिंग का प्रयोग किया जाता है। जर्नल जो बेरिंग होते हैं वो एक्स के समकोण हमेशा लगाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। विच टाइप्स ऑफ बेरिंग हैज प्रोविजन फॉर वियर एडजस्टमेंट्स? विच टाइप्स ऑफ बेरिंग हैज प्रोविजन फॉर वियर एडजस्टमेंट्स, यानी ऐसे बेरिंग कौन से हैं वो साथ में एडजस्ट भी किए जा सकते हैं। तो ये इसका डायग्राम देख लीजिए। तो राइट आंसर रहेगा एडजस्टेबल स्लाइड बेरिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। व्हाट इज द टाइप्स ऑफ की? इस की का आपको नाम बताना है, ये की कौन सी है। तो राइट आंसर रहेगा वुडरफ की रहेगी। और दूसरा इस की का क्या नाम है? हाफ मून की के नाम से भी ये की जानी जाती है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये रहेगा। तो राइट आंसर है इसका सी, वुडरफ की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। बॉल बेरिंग का कौन सा हिस्सा बेरिंग असेंबली के साथ नहीं घूमता है? तो राइट आंसर रहेगा सी, आउटर रेस, क्योंकि जो आउटर जो रेस होती है बेरिंग की वो मशीन की बॉडी के अंदर, ठीक है ना, वो फिट हो जाती है, इसलिए वो एक स्थान पे फिक्स रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। एल्यूमिनियम मिश्रित धातु बेरिंग में बेरिंग और जर्नल के बीच अतिरिक्त क्लैंस क्यों दी गई है? एल्यूमिनियम और जो अलॉय जो होती है ये सॉफ्ट धातु होती है, इसके अंदर जब शाफ्ट चलती है तो घर्षण उत्पन्न होता है। तो घर्षण की वजह से क्या होता है कि शाफ्ट का जो साइज है वो बढ़ जाता है, ठीक है ना। तो इसलिए क्या कर देते हैं कि कुछ ना कुछ क्लियरेंस रख दिया जाता है। तो राइट आंसर रहेगा आपका इसका डी, हाई थर्मल एक्सटेंशन पर काबू करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। बेरिंग असेंबलिंग में रोलिंग तत्वों का एक साथ गुच्छन होना कैसे रोका जा सकता है? तो जो बेरिंग होते हैं, बाल बेरिंग, ये देखिए उसके 4 भाग होते हैं। नंबर 1 आउटर रेस, उसके बाद में बाल, और उसके बाद में केज, और उसके बाद में होती है आपकी इनर रेस। तो राइट आंसर रहेगा इसका ए, केज के द्वारा। केज एक जाली होती है, उसके अंदर गोलियां फिट होती है, और वो गोलियां जो होती है, जो बाल होती है, उनको अलाइनमेंट करने का कार्य जो बाल है या जो केज है वो करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। पाइप के कार्यों में एल्बो और बेंड पर विचलन का कोण कितना होता है? यानी जब हम पाइप के द्वारा कोई कार्य करते हैं तो इसमें एल्बो और बेंड का जो एंगल है वो पूछा गया है। तो राइट आंसर रहेगा ए, 90 डिग्री का भी होता है और 45 डिग्री का भी रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। स्टीफिंग बॉक्स के पास लगे वाल्व से पानी के प्रभाव को कैसे रोका जा सकता है? तो राइट आंसर रहेगा इसका डी, पैकिंग विद एस्बेस्टर हैप के साथ पैकिंग करना, पैकिंग विद एस्बेस्टर पैम्प। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। स्टीपिंग बॉक्स के पास लगे वाल्व से पानी के प्रभाव को कैसे रोका जा सकता है? तो राइट आंसर इसका रहेगा डी, पैकिंग विद एस्बेस्टर हैम्प। क्योंकि ये क्या होता है, क्योंकि ये लगाने से, जैसे मान लीजिए आपके कहीं भी हम एल्बो लगा रहे हैं, सॉकेट लगा रहे हैं, तो एक धागा सा लगा दिया जाता है, ठीक है ना, या फिर टेफ्लॉन लगा देते हैं आजकल। तो उसमें क्या होता है, पैकिंग फिक्स हो जाती है और उसके अंदर पानी है जो रिसाव है वो नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। पाइपलाइनों में एक्सेंट्रिक रिड्यूसर की पोजीशन क्या होती है?
तो राइट आंसर इसका रहेगा डी, हॉरिजेंटल पोजीशन इसमें रखी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, मजबूती से बंद होने के बाद भी घर के नल से पानी के टपकने को रोकने के लिए उपाय क्या है? तो राइट आंसर क्या रहेगा इसका? बी रहेगा, वाशर हम बदल देंगे। ठीक है ना। कई बार क्या होता है, जो टेप जो होती है, जो टूटी हमारी होती है, हम उसको बंद करने के बाद में पानी गिरता रहता है, घरों के अंदर भी ये मोस्टली होता है, तो उसकी हमें वाशर है वो बदल देनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, हाउ पाइप आर क्लासिफाइड, पाइप को कैसे वर्गीकृत किया जा सकता है? तो राइट आंसर रहेगा डी, मटेरियल के अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, व्हाट इज द नेम ऑफ द पाइप फिटिंग्स। तो ये आपको जो पाइप फिटिंग की हुई है, तो इसका आपको नाम बताना है कि ये है क्या। तो राइट आंसर क्या रहेगा इसका? ए, यानी ये एल्बो लगा हुआ है और कितने डिग्री का एंगल है ये वाला? 45 डिग्री का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, व्हाट इज द नेम ऑफ द पाइप फिटिंग, इस पाइप फिटिंग का आपको नाम बताना है, ये कौन सी पाइप फिटिंग है? तो ये क्या है, लगा हुआ है रिड्यूसर टी ज्वाइंट है ये। ठीक है ना। तो ये कंफ्यूज करने वाला पर्सन रहेगा, क्योंकि ये टी तो है लेकिन रिड्यूसर टी ज्वाइंट है ये। तो राइट आंसर इसका सी है। रिड्यूसर कैसे है? ये दोनों पाइपें जो जुड़ी हुई है, ये तो सेम साइज़ की है, लेकिन ऊपर वाला जो साइज़ है वो छोटा है। ठीक है ना। तो ये डायग्राम को बड़ा आपको अच्छी तरह देखना है, उसके बाद ही आपको आंसर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, व्हाट इज द नेम ऑफ द फिटिंग, पाइप फिटिंग, पाइप फिटिंग का इसका नाम बताना है कि ये कौन सा रिड्यूसर लगा हुआ है। रिड्यूसर तो है, रिड्यूसर किसको बोलते हैं? बड़ी लाइन है, उसके साथ अगर छोटी लाइन जोड़नी है, दो पाइपें हैं अलग अलग साइज़ की, अगर हमें जोड़नी है तो वो रिड्यूसर के द्वारा जोड़ी जाती है। या फिर पानी का भाव अगर हमें कहीं से लेके आना है दूरी से, तो पहले हम बड़ा साइज लगाएंगे, उसके बाद रिड्यूसर लगा के छोटी पाइप करते हैं, जिसके द्वारा प्रेशर है वो अधिक बढ़ जाता है। तो राइट आंसर क्या रहेगा इसका? सी रहेगा, एसेंट्रिक रिड्यूसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, आंतरिक चूड़ियों वाले पाइपलाइन को बंद करने के लिए किस मानक पाइप फिटिंग का उपयोग किया जाता है? तो राइट आंसर रहेगा इसका ए, पलक लगाकर। ठीक है ना। तो ये देखिए कैसे होता है आपका जो पलक जो होता है, दो तरह के होते हैं, एक तो कैप होता है और दूसरा होता है पलक। ठीक है ना। पलक में क्या करते हैं, पाइप के ऊपरी, ये मान लीजिए आपकी पाइप है, तो इसके ऊपर अगर थ्रेडिंग कटी हुई है तो यहाँ क्या लगाएंगे? पलक लगेगा इसके ऊपर। ठीक है। अगर पाइप के अंदर, ये मान लो पाइप है और इसके अंदर थ्रेडिंग अगर कटी हुई है, ठीक है ना, तो वहाँ क्या लगाएंगे? कैप लगाएंगे। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किस प्रकार के रेंच का उपयोग 50 mm से अधिक व्यास के पाइप, मीटर पाइप के लिए मजबूती से पकड़ने के साथ कसने के लिए किया जाता है? तो आपको हमेशा याद रखना है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। 50 mm से भी अधिक व्यास के अगर पाइप पकड़ने हैं तो चैन पाइप रेंच का प्रयोग किया जाता है। तो राइट आंसर रहेगा आपका सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पाइप के जोड़ में एक्स का क्या नाम है? ये जो एक्स का है, दो ज्वाइंट है, ठीक है ना, और ये थ्रेडिंग है। जब हम दो पाइप लगाते हैं, ठीक है ना, चाहे एल्बो लगाए, चाहे सॉकेट लगाए, चाहे टी लगाएं, तो उसके बीच में क्या होता है? एक धागा लगाया जाता है, ठीक है, या फिर टेफ्लॉन लगाया जाता है। तो वो उसको क्या बोलते हैं हमारी इंजीनियरिंग लाइन के अंदर? तो राइट आंसर क्या रहेगा? ये बी रहेगा, हेम्प पैकिंग लगाई गई है ज्वाइंट के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, दिए गए चित्र में एक्स का जो निशान जो लगा हुआ है, ये कौन सा भाग है? तो ये कौन सा भाग रहेगा? ये स्पिंडल है। तो राइट आंसर क्या रहेगा? डी रहेगा। हम इसको शाफ्ट भी बोल सकते हैं और स्पिंडल भी बोल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, यदि स्पिंडल लगातार घूम रहा
है जिससे गेट वाल्व बंद नहीं हो रहा है और उसे ठीक करने का क्या उपाय है। मान लीजिए कि एक स्पिंडल है, उसको लगातार हम घुमा रहे हैं, ठीक है, लेकिन बंद नहीं हो पा रहा है, उसे ठीक करने का क्या उपाय है। ये इस तरह के जो क्वेश्चन जो होते हैं काफ़ी डाउटफुल क्वेश्चन होते हैं, ठीक है ना। सेम से क्वेश्चन आपको आंसर मिलेंगे कि इसका राइट आंसर क्या रहेगा। तो बड़े सटीकता के साथ ऐसे क्वेश्चनों के हमें जवाब देने होते हैं। तो राइट आंसर रहेगा आपका सी, घिस चुके पार्ट्स को हमें बदलना है, उसके बाद ये जो आपका गेट वाल्व है वो बंद हो जाएगा। दूसरा आंसर इसमें और भी बनता है कि रिप्लेस द वाल्व, क्योंकि जो गेट जो वाल्व होता है उसको बंद करने से बार बार अगर हम बंद करेंगे तो उसकी जो स्पिंडल की है वो थ्रेड्स है वो घिस जाती है, ठीक है ना। तो जो स्पिंडल है उसको तो चेंज नहीं कर सकते उसको, क्योंकि या तो फिर पूरा वाल्व ही चेंज होता है या फिर उसकी वार्सल चेंज कर सकते हैं, दो ही आइटम चेंज होते हैं वाल्व में। तो इसका राइट आंसर ए बी मेरी तरफ से हो सकता है, लेकिन एग्जाम के इसके बुक के अकॉर्डिंग इसका राइट आंसर सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किस प्रकार का पाइप ज्वाइंट 90 डिग्री के ब्रांच बनाता है। तो राइट आंसर रहेगा आपका बी, टी ब्रांच, ठीक है ना। साथ में 90 डिग्री का एंगल भी हो जाता है और टी ब्रांच का हम प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, प्लम्बर टूल का नाम क्या है, ठीक है ना। 50 mm टू 150 mm डायामीटर की अगर हमें कोई पाइप को पकड़ना है या फिर टाइट करना है तो किसका प्रयोग करेंगे। तो राइट आंसर क्या रहेगा, चैन पाइप रेंच का प्रयोग करेंगे। तो राइट आंसर रहेगा आपका बी। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये रहेगा, व्हाट इज द नेम ऑफ द पाइप लाइन सिंबल। तो ये कौन सा सिंबल है, तो काफ़ी इजी सिंबल रहेगा। तो ये आपका रेड्यूसर का सिंबल है, डी आंसर रहेगा, क्योंकि रेड्यूसर जो होता है आपका इस तरह का होता है रेड्यूसर, एक साइड से बड़ा साइज होता है और एक साइड से छोटा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, दृष्टि और सतह के विमाकन के बीच 30 डिग्री के कोण पर से पाइप निरीक्षक किस प्रकार का है। अगर हमने कोई 30 डिग्री के एंगल पे कोई पाइप लगाई हुई है और उसका इंस्पेक्शन करना है तो कैसे करेंगे उसकी सरफेस का। तो राइट आंसर रहेगा इसका ए, प्रत्यक्ष अदृश्य परीक्षण करके, डायरेक्ट विजुअल टेस्टिंग, ठीक है ना। हम मौके के ऊपर ही देख कर ही हम बता सकते हैं कि भी ये सही है या नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पाइपलाइन में कंसेंट्रिक रिड्यूसर का उपयोग होता है। तो राइट आंसर रहेगा ए, वर्टिकल लाइन के अंदर इसका कंसेंट्रिक रिड्यूसर का प्रयोग किया जाता है और ये इसका डायग्राम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पानी के नल में एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम बताना है, ये कौन सा है। तो एग्जाम के अंदर इस तरह के क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलेंगे जो डायग्राम वाले क्वेश्चन है। तो राइट आंसर क्या रहेगा इसका, वाल्व सीट है, ये क्या है, वाल्व सीट है और डी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, केवल एक ही दिशा में द्रव प्रवाह की अनुमति देने के लिए किस वाल्व का उपयोग किया जाता है, एक ही दिशा के अंदर। तो राइट आंसर रहेगा सी, नॉन रिटर्न वाल्व का हम प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, फिनिश्ड ट्यूबुलर सतह पर किस प्रकार के रेंच का उपयोग किया जाता है। तो राइट आंसर रहेगा ए, स्ट्रिप रेंच का प्रयोग किया जाता है। तो इस तरह का ये रेंच होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एक्स के चिन्हित रूप में जो निशान लगाया गया है, नंबर एक तो ये पाइप कटर है और पाइप कटर के अंदर जो एक्स का जो निशान दिया हुआ है तो ये कौन सा है। तो ये राइट आंसर रहेगा ए, कटर व्हील है ये, और दूसरा ये दो जो रोलर है इनको क्या बोलते हैं, गाइड रोलर बोलते हैं। और ये नीचे पीछे क्या दिया हुआ है, ये आपका हैंड लीवर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये रहेगा, पाइप वाइज कितने मिलीमीटर व्यास की पाइपों को पकड़ने की क्षमता रखता है। जो पाइप वाइज होती है इस तरह की होती है ये, तो इसके अंदर अधिक से अधिक कितनी बड़ी पाइप को आसानी से पकड़ा जा सकता है। तो राइट आंसर रहेगा आपका बी, राइट आंसर रहेगा सी, 63 mm की पाइप को आसानी से पकड़ा जा सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, व्हाट इज द टाइप्स ऑफ रेंच। तो ये रेंच है जो फिनिशिंग की हुई पाइपों को आसानी से पकड़ा जा सकता है। तो राइट आंसर रहेगा इसका बी, स्ट्रिप रेंच। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, चेन रेंच के साथ उपयोग किए जाने वाले पाइप का न्यूनतम व्यास क्या है। चेन रेंच का जिक्र कर रहा है, तो राइट आंसर रहेगा 50 mm। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पाइप डाई द्वारा काटे जाने वाले बाहरी पाइप थ्रेड्स की सीमा क्या होती है, यानी कम से कम डाई के द्वारा कितनी चूड़ियां काटी जा सकती है और अधिक से अधिक स्टैंडर्ड साइज क्या है। तो राइट आंसर रहेगा आपका बी, 1/4 इंच टू 4 इंच तक आसानी से किसी भी पाइप के ऊपर थ्रेडिंग काटी जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, व्हाट इज द पार्ट्स मार्क एक्स। एक्स का जो निशान दिया हुआ है उसका आपको नाम बताना है। तो ये क्या है, ये पाइप रंच है। तो राइट आंसर रहेगा एडजस्टेबल नट है ये, इसके द्वारा इसको एडजस्ट किया जा सकता है पाइप को इसके अंदर लगाकर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पाइप के प्रभाव की दिशा को मोड़ने के लिए किस पाइप फिटिंग का उपयोग किया जाता है, यानी पाइप को हमें किसी दिशा के अंदर ले जाना है। तो राइट आंसर क्या रहेगा इसका, सी, 234 का राइट आंसर रहेगा सी, एल्बो के द्वारा। यूनियन के द्वारा तो नहीं ले जाया सकते, ना ही प्लग के द्वारा ले जा सकते, ठीक है ना। कपलिंग में क्या होता है कि पाइपों को जोड़ा जा सकता है, एक चीज में लंबाई बढ़ाई जा सकती है। तो राइट आंसर क्या रहेगा, एल्बो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किस पाइप फिटिंग में 90 डिग्री और शाखाएं व्यास में समान हो सकती है। तो राइट आंसर रहेगा इसका ए, टी ज्वाइंट में 90 डिग्री का भी साथ में रहेगा और व्यास भी तीनों का सेम रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, व्हाट इज द पाइप फिटिंग। आपको नाम बताना है ये क्या है। तो ये क्या रहेगा, तो राइट आंसर रहेगा इसका डी, प्लग है ये आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, व्हाट इज द पाइप फिटिंग। तो ये आपका रहेगा रेड्यूसर। रेड्यूसर का प्रयोग बड़ी पाइप और दो अलग अलग साइज की पाइपों को आसानी से लगाया जा सकता है। ये देखिए इधर नीचे का जो व्यास है वो छोटा है, ऊपर का वो है बड़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, प्रभाव को नियंत्रण करने के लिए किस वाल्व का उपयोग किया जाता है और इसे केवल खुला या बंद स्थिति में भी रखा जाता है। तो राइट आंसर इसका रहेगा ए, गेट वाल्व। तो गेट वाल्व, गलो वाल्व और टेप के बारे में अगर पूरी जानकारी आप चाहते हो कैसे ये काम करते हैं, जैसे नॉन रिटर्न वाल्व है, तो बड़े प्रैक्टिकल वीडियो के साथ मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है। मेरे चैनल पे विजिट करोगे तो आपको ये वीडियो जरूर मिलेगी गेट वाल्व के बारे में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, यूनिवर्सल कपलिंग का प्रयोग कहाँ किया जाता है। तो इस तरह की होती है यूनिवर्सल कपलिंग, और ये ऑटोमोबाइल व्हीकल के अंदर यूनिवर्सल कपलिंग का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, वाहन प्रोपेलर शाफ्ट पर किस प्रकार की कपलिंग का उपयोग किया जाता है। तो राइट आंसर रहेगा डी, यूनिवर्सल कपलिंग का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, लॉन्ग रेडियस एल्बो के लिए त्रिज्या साइज क्या है। मान लीजिए कि आपका एल्बो होता है और इसका जो रेडियस जो मुड़ा हुआ होता है वो स्टैंडर्ड साइज पे कितना रखा जाता है। तो राइट आंसर रहेगा आपका बी, पाइप के वोर से 1.5 गुना अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, शॉर्ट रेडियस एल्बो के लिए त्रिज्या साइज क्या होती है। तो ये आपका क्या है, एल्बो है, तो एल्बो के बीच में जो रेडियस है वो कितना होना चाहिए। तो राइट आंसर रहेगा इसका बी, बोर पाइप के बराबर रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किसका प्रयोग पाइपलाइन को 45 डिग्री पर मोड़ने के लिए किया जाता है। तो राइट आंसर क्या रहेगा, ए, एल्बो वहाँ पे लगाया जाता है। एल्बो लगाने के बाद हम 45 डिग्री और या फिर 90 डिग्री के ऊपर आसानी से मोड़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे,
विभिन्न व्यास की पाइपलाइन को जोड़ने के लिए किस मानक फिटिंग का उपयोग किया जाता है? तो राइट आंसर रहेगा आपका सी, रिड्यूसर, और रिड्यूसर ऐसा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, बाहरी थ्रेड्स के दो पाइपों को जोड़ने के लिए पाइपलाइन में किस प्रकार की फिटिंग का उपयोग किया जाता है? तो राइट आंसर रहेगा बी, कपलिंग का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, बंद होने के बाद भी नल से पानी टपकने का क्या कारण है? एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये रहेगा। तो राइट आंसर क्या रहेगा? ए रहेगा डिफेक्टिव वाशर, यानी वाशर है वो खराब हो चुकी है, तभी ये पानी टपक टपक बह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्या चालू होने पर भी नल में तेज आवाज़ होती है? तो यानी कई बार साउंड आता है जब हम टेप को घुमाते हैं। तो राइट आंसर क्या रहेगा? डी रहेगा, स्पिंडल पर वाल्व ढीला होने के कारण वो आवाज़ आती है। तो प्रिय विद्यार्थियों, मैंने ये क्वेश्चन करवा दिए हैं, ठीक है ना। आशा करता हूँ ये क्वेश्चन आपको ज़रूर पसंद आएंगे। तो फिर मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक आपको जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।